हेलो फ्रेंड्स, दिस इज अश्वनी साधना अर्जुन। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ लॉ ऑफ टॉर्ट्स, दैट इज कॉल्ड डिफेंसेस अंडर लॉ ऑफ टॉर्ट्स। इट इज आल्सो नोन एज एक्सेप्शंस अंडर द लॉ ऑफ टॉर्ट्स। फ्रेंड्स, वी हैव डिस्कस्ड इन आर अर्लियर लेक्चर्स व्हाट इज टॉर्ट। टॉर्ट मीन्स whenever by the act or omission by a person the rights or we can say the legal rights of another person has been infringed, then it is called a wrong. And wrong is if a less wrong, not a very serious wrong, then it is called civil wrong. And if the civil wrong is not a contract, not the breach of trust, then it is called a tort. Or we can say that tort is a civil wrong, or we can say tort is a wrong which has no legal justification. Any activity which has no legal justification, then it is called a wrong. Or we can say in a tort there must be an absence of legal wrong. Or we can say in a tort there must be an absence of legal justification. If a person has no legal justification for that particular activity which he is doing, then, and if that activity fulfills all essential element of a tort, then it is called a tort. But there are many activities in which that person has some legal justification for his or her activity. If a person has a legal justification, then that particular activity is not considered to be a tort. So friends, today we are going to discuss those activities due to legal justification for those activities. Those activities are not considered as a tort. There may be many activities, for example, voluntary non-fit injuria, defense of consent. And these defenses are called general defenses of law of tort. Means these defenses are available in all the activities of tort. For this very reason, these exceptions or defenses is called general defenses under law of tort. So there may be many activities, many exceptions, many defenses. We are going to discuss in our this lecture one by one. First one is voluntary non-fit injuria. It is called a defense of consent. It means if a person gives his or her consent for a particular activity and he knows that this particular activity may be harmful for that person, now that person is not allowed, not that person is not supposed to claim any damages for that particular activity. Second one is inevitable accident. Inevitable accident means any accident which can't be foreseen nor be avoidable. Or we can say act of God. Act of God, God means if there is any natural force, extraordinary natural force, and it can't be avoidable by any person, it is also a defense under law of tort and it is called act of God. Private defense. Under criminal law or under civil law, every person has right of private defense. But private defense must be in a reasonable manner. Or we can say the private defense must be within a ratio which the occasion demanded or which the occasion demands. The private defense
should not be greater than which is being demanded by the occasion. So we have discussed defense of consent, act of God, inevitable accident, private defense, the plaintiff wrongdoer. If the plaintiff is himself a wrongdoer, then he is not allowed to claim the maintenance under the law of tort. It is also called a very good defense under law of tort. And mistake, we have discussed earlier that mistake may be of two types, mistake of fact and mistake of law. Only mistake of fact may be a defense under law of tort or under the crime. But mistake of law is no more defense, because ignorance of law can't be excused. A person is not allowed to say that he is unknown about a particular law, because we have a maxim that reveals that ignorance of law can't be excuses. Mistake, necessity, and statutory authority. If any activity is providing under a statute, or we can say any enactment allows to do any activity, then that activity will not be considered as a tort. But the most important thing is that that activity should not be done negligently. If it is done negligently, then it may be a ground for breach of tort, and the compensation may be avoided. So friends, these are 8 defenses under law of tort, and now we are going to start one by one. First, as we have discussed earlier, the first defense, or we can say the first exception, is voluntary non-fit injuria. The topic of today is general defenses under law of tort. General defenses under law of tort. And the first defenses or exceptions, general defenses, or we can say exceptions under law of tort. First one is voluntary non-fit injuria. We have discussed in our earlier lecture that voluntary non-fit injuria means defense of consent. And defense of consent means when a person consents to the infliction of some harm upon himself, then he has no remedy for that in tort. Or we can say, if a person consents for any activity and that activity may be harmful to that person, but if the person has been given his or her consent, that that person is not allowed to claim any remedy under the law of tort. And there are two very important essentials under voluntary non-fit injuria. The first one is knowledge of the risk. The person must be aware about the knowledge of the risk. Whatever the activity is being done by that particular person should be aware or must be aware about the knowledge of risk. And the person not only aware about the knowledge of risk, because only awareness about the knowledge of the risk is not an exception or is not a defense under law of tort. There must be consent after the knowledge of the risk. Or we can say knowledge of the risk is called scientific non-fit injuria. In our earlier lecture, we have discussed the concept of scientific non-fit injuria. But the scientific non-fit injuria is not an exception or is not a defense under law of tort. The defense is voluntary non-fit injuria.
And to fulfillment the concept of voluntary non-fiduciary, there must be two essential element, and those essential element must be fulfilled. First one is knowledge of the risk. The person must have the knowledge about the risk, and having the knowledge about that risk, the person must be given consent to suffer harm. When both the conditions will be fulfilled, then it will be covered under the head of voluntary non-fiduciaria. Means voluntary non-fiduciaria is an exception under the law of tort, but scientific non-fiduciaria is not an exception under the law of tort. Now we are going to discuss some very important case laws on this very topic. The first case is Hall versus Brookland Auto Racing Club. In this very case, defendants not liable, or we can say defendants were not held liable. This was the case in which a person went to visit the race of cars, and the consent may be expressly or impliedly. Whenever a person goes to watch the cricket match or any car racing, then it is an implied consent about the suffering of harm by that person. So in this case, it was held that defendants are not liable because that person impliedly gives his consent to suffer the harm. And the next case is Padmavati versus Dugga Nayaka. This is a case in which a person takes a lift in a jeep, and in an accident that person suffered, and he claimed for the compensation. But the court observed that that person has given his consent, so defendants were not held liable. Woolridge versus Sumner. This is a photographer case. This is a photographer case in which a photographer plaintiff was a photographer, and he takes the photos in a car racing, and he suffered damage. He filed the case. In this case also, the court observed that defendants were not held liable. Next case is Thomas versus Quarterman. In this case, the court observed that defendants not liable, because these four cases are fulfilled the both essential element of voluntary non-fiduciaria, and those are knowledge of the risk and having knowledge given consent to suffer harm. But as I have discussed earlier, that scientific non-fiduciaria is not a defense under law of tort. So in the case of Smith versus Baker and Dane versus Hamilton, defendants were held liable because in those cases the person having the knowledge about the risk, but those persons had not given their consent to suffer the harm. Smith versus Baker was the case of, we have discussed in our earlier lecture, this was a crane case. And then versus Hamilton, a lady takes lift by a person who is highly drunk. We can say lady lift driver. Okay. So this is the very concept about voluntary non-fiduciaria. But no rule is exhaustive, or we can say there are some exceptions of every rule.
So in this case there are some limitations on the scope of the doctrines, and doctrine means warranty, non-fit, injuria. And the limitations is first in the rescue cases. Rescue cases means if a person goes to defend some persons or to rescue some persons to escape from any harm, then it is said that in those cases the doctrine voluntary non-fit injuria is not applicable. And the leading case on this very topic is Hans versus Harwood. And the second limitation is why the Unfair Contract Terms Act 1977 in England. If there is any unfair contract between the parties, then this unfair contract is a limitation on the doctrine of voluntary non-fit injuria. So this is our first exception or first defense, that is called voluntary non-fit injuria. It is also known as defense of consent. And the second defense or exception is plaintiff, the wrongdoer. If the plaintiff is also a wrongdoer, then it is not supposed by that person to claim any compensation from the other party. Plaintiff, the wrongdoer, is also known as, or we can say it depends upon a Latin maxim, that is ex terpi causa non oritur exeo. Ex terpi causa non oritur exeo, which means from an immoral cause no action arises. The person used to say ulta chor kotwal ko daante. Ulta chor kotwal ko daante. Agar koi person khud hi galat hai, hum khud galti kar rahe hain aur dusre se agar ye ummeed karte hain ki wo hamare sath acha kare, to ye possible nahi hai. Agar aapko acha chahiye to aap acha kijiye. अगर आपको रिस्पेक्ट चाहिए तो आप रिस्पेक्ट दीजिए. तो अगर आप खुद गलत कर रहे हैं तो फिर दूसरे से भी उम्मीद नहीं की जा सकती है. पहले खुद आप गलत करें, उसके बाद कहें कि नहीं हमारा नुकसान हुआ. द लीडिंग केस वॉज वर्ल्ड वर्सेस हॉलब्रुक. जैसे ऐसा होता है, मान लीजिए कोई पर्सन किसी के घर में खुद ट्रेसपास किया, किसी के घर में आप चोरी छिपे घुस गए आम तोड़ने के लिए और वहां उनके कुत्ते ने काट लिया. अब आप उनके ऊपर केस फाइल कर रहे हैं. केस किस लिए फाइल कर रहे हैं आप? कि भाई इनके कुत्ते ने हमको काटा है, हमको कंपनसेशन दिलाया जाए. तो आपसे पूछा जाएगा कुत्ते ने क्यों काटा? बोले हम इनके आम तोड़ने गए थे इसलिए इनके कुत्ते ने हमें काट लिया. तो कोर्ट कहेगा आम तोड़ने गए थे तो फिर कुत्ते से कटा हुआ भी देखो और अपना भाई इलाज कराओ जाके. क्योंकि अगर आप दूसरे के घर में, हाँ इनका कुत्ता अगर घर के बाहर आता, आप अपने रोड पे जा रहे होते तो आप गलती पे नहीं थे, आपको हो सकता है कंपनसेशन मिलता. लेकिन यहां पे तो आप खुद ही गलती कर रहे हो. मीन्स इफ द पर्सन हु इज प्लेंटिफ इज अ रॉन्ग डूअर, देन ही इज नॉट अलाउड टू क्लेम द मेंटेनेंस अंडर द लॉ ऑफ टॉर्ट. थर्ड वन इज इनएविटेबल एक्सीडेंट. इनएविटेबल एक्सीडेंट मीन्स अनएक्सपेक्टेड इंजरी. Any activity which can't be accepted by any reasonable person or by a prudent person, not by all the person. क्योंकि कुछ तो होते हैं वो बहुत ज्यादा ही आलसी किस्म के होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें दीन दुनिया से कोई मतलब ही नहीं होता है. जैसे एक लोग के पास एक आदमी भागता हुआ गया और उनसे कहा जाके कि भाई साहब आग लग गई. तो बोले मुझे क्या? बोले भाई साहब आपके घर में आग लग गई. तो बोला तुझे क्या? मतलब ही नहीं है उनको. आग लग रही है लगने दो, जो हो रहा है हो, होने दो, किसी चीज का ध्यान ही नहीं रखते हैं. ठीक है, तो ऐसा पर्सन कहे कि नहीं नहीं हमें तो अंदाजा ही नहीं था कि ये भी हो सकता है. तो
एक पर्टिकुलर पर्सन से हम आइडिया नहीं लेंगे। लॉ में जब भी आइडिया लिया जाता है तो टर्म यूज किया जाता है अ प्रूडेंट पर्सन, ठीक है, कि एक रीजनेबल मैन जो कहेगा। तो अगर कोई रीजनेबल मैन जो है वो उसके हिसाब से अनएक्सपेक्टेड इंजरी है, एंड अनएक्सपेक्टेड इंजरी मीन्स नीदर फोरसीन नॉर अवॉइडेड, ना तो हम उसके बारे में फोरसीन कर सके और ना ही हम कोशिश करके उसको रोक सके। ये नहीं हो सकता कि कोई एक्सीडेंट हो रहा है हमने रोका ही नहीं, क्यों, अरे इनएविटेबल एक्सीडेंट का डिफेंस ले लेंगे। इनएविटेबल एक्सीडेंट मीन्स अनएक्सपेक्टेड इंजरी एंड इट इज नीदर फोरसीन नॉर अवॉइडेड, ना तो आप इसका अंदाजा लगा सकते हो और ना ही इसको आप रोक सकते हो। देयर आर मेनी केसेस अंडर दिस हेड, दैट इज स्टैनली वर्सेस पॉबेल, होम्स वर्सेस मादर, ब्राउन वर्सेस कैंडल। इन केसेस के नाम अच्छे से याद रखिएगा, और ये ध्यान रखिएगा कि इसमें कोर्ट ने हेल्ड क्या किया, क्योंकि देखिए ये सभी केस इनएविटेबल एक्सीडेंट्स में और सभी में लाइबल किया गया है। जैसे स्टैनली वर्सेस पाबेल हो गया, होम्स वर्सेस मादर हो गया, ब्राउन वर्सेस कैंडल हो गया, इन सब केसेस में डिफेंडेंट्स को लाइबल बनाया गया, क्योंकि ये जो भी एक्सीडेंट था वो इनएविटेबल था कोर्ट ने माना। और इनएविटेबल कैसे पता लगेगा, एनी एक्ट इज कंसिडर्ड टू बी इनएविटेबल एक्सीडेंट इफ इट फुलफिल सम कंडीशंस, एंड दो कंडीशंस आर इट मस्ट बी अनएक्सपेक्टेड इंजरी एंड इट इज नीदर फोरसीन नॉर अवॉइडेड बाय द प्लेंटिफ और बाय द डिफेंडेंट। केसेस आर स्टैनली वर्सेस पॉबेल, होम्स वर्सेस मादर, ब्राउन वर्सेस, इजी केसेस हैं सब। जैसे एक केस में क्या हुआ कि आप देखेंगे कि जब पढ़ेंगे इसको, इसलिए किसी बुक से पढ़ लीजिएगा नोट से, जैसे कोई गाड़ी आ रही है, अब उस गाड़ी के पास से दो कुत्ते जो है वो लड़ते हुए बिल्कुल सामने आ गए। अब ये बंदा पहले से तो सोच नहीं सकता कि हम जा रहे होंगे वहां पे दो कुत्ते लड़ रहे होंगे, वो मेरी गाड़ी के पास आ जाएंगे जिसकी वजह से हम कंट्रोल अपना खो देंगे, ठीक है, और जब कंट्रोल खोएंगे तो पास में कोई दूसरा पर्सन जो है वो खड़ा हुआ है, बैठा हुआ है, वो इंजर्ड हो जाएगा। तो कोर्ट कहता है कि ये इनएविटेबल एक्सीडेंट है, इस पर्सन की गलती नहीं है क्योंकि ये इसकी वजह से हुआ। ऐसे ये भी डॉग्स वाला केस है कि कोई जा रहा है, एकदम से कुत्ता बहुत तेज उसके ऊपर भौंक पड़ा, वो डर गया, उससे क्या हुआ, उसकी गाड़ी गिर गई, किसी को इंजर्ड कर दिया। तो ये इजी से केसेस हैं, आप देखेंगे तो आपको इजी समझ में आ जाएगा। एंड द फोर्थ इंपॉर्टेंट डिफेंस इज एक्ट ऑफ गॉड। एक्ट ऑफ गॉड पे तो आप समझदार हैं, पूरी मूवी आपने देखी होगी उसकी। अब उसकी मतलब अपना ध्यान कर लो किसकी, हाँ, परेश रावल और अक्षय कुमार वाली जो थी, तो वो एक्ट ऑफ गॉड पे अगर आप नहीं देखिए तो दोबारा देख ले उसको, आपको कई चीजें समझ में आएंगी। तो एक्ट ऑफ गॉड के लिए क्या क्या देखिए चीजें होनी चाहिए। द इंपॉर्टेंट थिंग फॉर द डिफेंस ऑफ एक्ट ऑफ गॉड इज देयर मस्ट बी वर्किंग ऑफ नेचुरल फोर्सेस, नॉट बाय द ह्यूमन बीइंग। नेचुरल फोर्सेस, फ्लड, अर्थक्वेक्स, सुनामी एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो फर्स्ट थिंग इज वर्किंग ऑफ नेचुरल फोर्सेस एंड एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एंड नॉट वन विच कुड बी एंटिसिपेटेड एंड रीजनेबल गार्डेड अगेंस्ट। खुद अपनी इच्छा से चाही हुई नहीं होनी चाहिए कोई चीज, नेचुरल फोर्स किसके द्वारा होनी चाहिए, गॉड जो करेगा। नेचर का मतलब ही हो गया कि जो नेचर के द्वारा हो, नेचर के द्वारा जैसे कि क्या क्या हो सकता है, हमारा अर्थक्विक हो गया, हमारा क्या वो हटाओ गलत चीजें, तो हमारा क्यों होता है, जैसे अर्थक्विक्स हो गए, सुनामी हो गया, फ्लड आ गई, ठीक है, ये सब क्या है, नेचुरल में आ जाएंगे, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होने चाहिए और जिसको कि एंटिसिपेट ना किया जा सके, ये सब चीजें हो जाएंगे। इसमें लीडिंग केस जो है वो एक्ट ऑफ गॉड पे है, हमारा निकोलस वर्सेस मार्शलैंड। एंड इन द केस ऑफ निकोलस वर्सेस मार्शलैंड डिफेंडेंट वर हेल्ड नॉट लायबल, इट वॉज द केस ऑफ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रेनफॉल। इस केस में क्या हुआ था कि एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बरसात हो गई थी। हम तैयार रहते हैं, ऐसा है कि हम प्रिज्यूम करते हैं, जैसे कि हम जो भी काम करते हैं तो हमें पता है कि अगर हम कोई, जैसे मान लीजिए कि हम पानी की टंकी ही रखते हैं ऊपर, या
किसी काम के लिए हम पानी क्या करते हैं, इकट्ठा करते हैं। अब हम ये पता है कि अगर या कोई मकान बनाया तो हमें पता है कि इतने रिएक्टर स्केल तक भूकंप आएगा तो ये उसको सह लेगा, लेकिन मान लीजिए अगर 10 रिएक्टर स्केल पे भूकंप आ जाए, 9 पे आ जाए, तो कोई मकान यहाँ का उसको नहीं बियर कर पाएगा और क्या होगा, नुकसान होगा ही होगा। तो ऐसी कंडीशन में निकोलस वर्सेस मार्शलैंड में क्या हुआ था कि इसमें बहुत ज्यादा बारिश हुई थी, जैसी बारिश कई सालों से हुई ही नहीं थी। अब बहुत ज्यादा बारिश होगी तो उससे क्या होगा, दूसरों का नुकसान हो गया। मान लीजिए हमने पानी इकट्ठा किया, उस पानी में और पानी पड़ गया, ये पूरा टूट गया, किसी का नुकसान हो गया, तो ये किसमें आ जाएगा, एक्ट ऑफ गॉड में आ जाएगा, जैसे एक्ट ऑफ गॉड आप मूवी आपने देखी है। एंड द फिफ्थ डिफेंस इज, इट इज कॉल्ड प्राइवेट डिफेंस। अंडर क्रिमिनल लॉ एवरी पर्सन हैज राइट टू डिफेंड फॉर द बॉडी एंड प्रॉपर्टी ऑफ हिमसेल्फ और बाय एनी पर्सन फ्रॉम द सोसाइटी, एज वेल एज अंडर लॉ ऑफ टॉर्ट देयर इज अ डिफेंस दैट इज कॉल्ड प्राइवेट डिफेंस। द लीडिंग केस ऑन द कॉन्सेप्ट ऑफ प्राइवेट डिफेंस इज वर्ल्ड वर्सेस हॉलब्रुक। इट इज ऑल्सो अ केस अंडर द हेड ऑफ प्लेंटिफ द रॉन्ग डूअर, वर्ल्ड वर्सेस हॉलब्रुक। इन दिस केस द कोर्ट ऑब्जर्व दैट डिफेंडेंट वॉज हेल्ड लाइबल। इन दिस केस ऑन द केस ऑफ वर्ल्ड वर्सेस हॉलब्रुक द डिफेंडेंट वॉज हेल्ड लाइबल बिकॉज द फोर्स यूज हेयर वॉज ग्रेटर देन द ओकेजन डिमांडेड। हमने आपसे कहा कि जो भी प्राइवेट डिफेंस में जितनी जरूरत है उतना ही आप अपने को डिफेंस कीजिए। मान लीजिए कोई हमें डर है कि ये हमें क्या करेगा, घूसे से मारेगा, तो जब आप क्रिमिनल लॉ पढ़ेंगे तो आप देखेंगे हम उतना ही डिफेंस। अब ये नहीं हो सकता कि हमें ये डर है कि आके हमको अभी मारेगा तो हम इसको गोली मार दें, नहीं। अगर कोई चोर हमारे घर पे आ गया है, हमने उसको पकड़ लिया है, हमारे घर पे 20 लोग हैं, चोर अकेला है, हमने उसको पकड़ लिया है, पकड़ के बांध दिया है, अब अगर हम उसको मारते मारते मार डालते हैं तो ये नहीं कह सकते कि हम डिफेंस ले रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपने उसको पकड़ लिया है, आप पुलिस के हवाले कर दीजिए। हाँ, थोड़ा बहुत मार भी लो जितना मन करे, लेकिन मतलब ये नहीं कि मर जाए। तो जो भी हमें प्राइवेट डिफेंस मिलता है उसका एक रेशियो है उससे। अब इस केस में क्या हुआ था, वर्ल्ड वर्सेस हॉलब्रुक में इन्होंने क्या किया था, जैसे लोग अपने घरों को ट्रेस्पासर से बचाने के लिए क्या क्या करते हैं, कुछ लोग तो ग्लास के पीसेस लगा देते हैं अपनी बाउंड्री पे, कुछ लोग क्या करते हैं वायर लगा देते हैं, ठीक। अब मान लीजिए इन्होंने क्या किया था, इन्होंने तो गन ही लगा दी थी तो उससे उसको नुकसान हो गया। तो कोर्ट ने यह कहा कि ये यहां पे जो ट्रेस्पासर्स को, अब मान लीजिए आपने क्या किया, ट्रेस्पासर्स को रोकने के लिए आपने क्या किया कि वायर लगा दिया, उस वायर में क्या किया, इलेक्ट्रिसिटी भी स्टार्ट कर दी। अब मान लीजिए कोई बच्चा या कुछ भी अंदर आम या कुछ भी लगा हुआ, उसको तोड़ने के चक्कर में बेचारा जाता है, मर जाता है, आप कहोगे नहीं ये तो खुद ही गलती कर रहा था। अब गलती तो कर रहा था, लेकिन इसकी जो गलती थी उसके बदले में जो आपने सजा दी है वो ज्यादा है, ये भी देखना होता है। अब देखा किसके हिसाब से आएगा, अकॉर्डिंग टू अ प्रूडेंट पर्सन। तो आप ट्रेस्पासर्स को रोकने के लिए थोड़ी ना उनको मार ही डालो। तो इस केस में यही कोर्ट ने कहा था, इन द हेड ऑफ प्राइवेट डिफेंस डिफेंडेंट वॉज हेड लाइबल एज द फोर्स यूज्ड हियर वॉज ग्रेटर देन द ओकेजन डिमांडेड। तो ये हमारे 5 डिफेंस हुए हैं, इनको आप देखो, इसके बाद हम जो है देखो, मतलब आप इसके देखते रहो, तब तक हम पानी पी लें, उसके बाद बचे हुए 3 जो है वो हम आपको बता दें।
लेक्चर बेटा बन रहा है लोगों का कई लेक्चर के बाद, काफी टाइम के बाद लेक्चर बन रहा है। आपने स्पीच खूब आराम कर ली है तो टाइम मिल रहा है इसको फिर से थोड़ा सा पढ़ लिया जाए। नाउ द सिक्स्थ एक्सेप्शन इज मिस्टेक। मिस्टेक ऑफ फैक्ट नॉट लॉ। एज वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर दैट मिस्टेक शुड बी मिस्टेक ऑफ फैक्ट नॉट मिस्टेक ऑफ लॉ, बिकॉज द मिस्टेक ऑफ लॉ इज नो मोर एक्सेप्शन और डिफेंस अंडर लॉ ऑफ टॉर्ट और क्रिमिनल लॉ, बिकॉज इग्नोरेंस ऑफ लॉ कांट बी एक्सक्यूज। द केस केस भी नहीं है इसमें कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। सेवेंथ हमारा है नेसेसिटी। नेसेसिटी का मतलब क्या होता है? टू प्रिवेंट अ हार्म। अगर किसी भी बड़े नुकसान को रोकने के लिए अगर कोई छोटा नुकसान करना पड़ जाए तो ये कहलाता है नेसेसिटी। जैसे मान लीजिए आपको कोई एग्जाम्पल दें, किसी गांव में आग लगी हुई है, दो घरों में आग लग गई है। और गांव में क्या होता है, या कहीं भी आप देख लीजिए घर जो होते हैं वो एक रो में होते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये घर बने हुए हैं, ए और बी घर में क्या है, आग लग गई है। अब कोई पर्सन क्या करता है, उसको पता है कि ये पूरा गांव जल जाएगा तो सब लोग तो इसे आपको बुझाने के लिए अपना अटेम्प्ट कर रहे हैं, लेकिन कुछ पर्सन बीच में क्या करते हैं, ये जबरदस्त चले जाते हैं सीधे सी के घर में और सी के घर को यहां से तोड़ना स्टार्ट कर देते हैं और इसको तोड़ के इसका कनेक्शन जो है वो इन घरों से अलग कर देते हैं। अब ये इसलिए किया गया है नुकसान जिससे कि ये आग आगे ना बढ़ पाए। तो यहां पे क्या हुआ है कि एक बड़े नुकसान को रोकने के लिए, एक बड़े हार्म को प्रिवेंट करने के लिए इन्होंने क्या किया है, एक छोटा हार्म किया है। अब सी जो है अगर ये केस फाइल करे उन लोगों ऊपर जिन्होंने इसके घर को तोड़ा है कि इन्होंने हमारे घर में ट्रेसपास किया है और हमारी प्रॉपर्टी को भी डैमेज किया है, तो ये डिफेंस ले सकते हैं कि दिस एक्टिविटी हैज बीन डन अंडर द कॉन्सेप्ट ऑफ नेसेसिटी एंड इट इज डन टू प्रिवेंट अ ग्रेटर हार्म। ठीक है, तो ये नेसेसिटी हो गया। इस पे एक केस भी है चार्टर वर्सेस थॉमस। नेसेसिटी पे जो हमारा केस है ये है चार्टर वर्सेस थॉमस, ये भी नेसेसिटी पे है, एक बार पढ़ लीजिएगा, इसमें कोई खास चीज नहीं है। हाँ, जो नेक्स्ट हमारा है डिफेंस वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, स्टैट्यूटरी अथॉरिटी। एज वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर दैट एनी एक्टिविटी इज प्रोवाइडेड अंडर एनी स्टैट्यूट then that activity is not considered as a tort। कोई statute या कोई enactment खुद allow करता है किसी चीज को करने के लिए
तो फिर आप क्या कर सकते हैं, प्ली नहीं ले सकते, इस चीज का डिफेंस नहीं ले सकते। जैसे आपने देखा होगा कुछ लोगों के घर जो होते हैं वो होते हैं रेलवे ट्रैक के बिल्कुल पास में, ठीक है। अब रेलवे ट्रैक के पास में जो घर ले रहा है तो वहां पे क्या होगा, आवाज आती रहेगी। अब जो लोग रेलवे ट्रैक के पास में रहते हैं उन्हें तो नींद में भी ये बता देते हैं कि ये कौन सी ट्रेन जा रही है, कौन सी ट्रेन आ रही है, उन्हें अपना सब आइडिया हो जाता है। इवन वो इतने ज्यादा हैबिचुअल हो जाते हैं कि अगर ट्रेन ना आए तो उन्हें नींद नहीं आती, क्योंकि उस आवाज को वो हैबिचुअल हो जाते हैं उसके, उन्हें वो आवाज ना सुनाए तो नींद ही नहीं आएगी। नॉर्मल आदमी अगर उनके घर पर पहुंच जाता है, नहीं नॉर्मल मतलब ये नहीं है कि वो लोग नॉर्मल होते हैं, वो भी नॉर्मल होते हैं, लेकिन उनका क्या है कि उन्हें हैबिट पड़ गई है उस चीज की। अब कोई गेस्ट नया पर्सन क्या पहुंच जाए वो तो बेचारा रात को नींद ही नहीं आएगी उसको, अच्छी खासी आवाज है। अब मान लीजिए कि जैसे ये रेलवे ट्रैक है और यहां पे कोई घर किसी ने ले लिया, अब ये क्लेम नहीं कर सकते कि रेलवे के ऊपर केस फाइल करें कि जो है इसकी आवाज आ रही है, न्यूसेंस क्रिएट हो रहा है, क्योंकि न्यूसेंस भी एक टॉल्ट होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये स्टैट्यूटरी अथॉरिटी में लिखा हुआ है। ये बंदा ये भी क्लेम नहीं कर सकता है कि इसकी जो कपकपाहट है जो ट्रेन के आने से होता है उसकी वजह से हमारी प्रॉपर्टी को डैमेज हो रहा है। जैसे एक ऐड आता है, पता नहीं कौन सा सीमेंट लगाते हैं, कहते हैं चाय रखता है, कहता है कि ये चाय भी नहीं गिरेगी, है नहीं, तो ऐसा वाला कॉन्सेप्ट है कि, लेकिन ऐसा होता नहीं, ये चाय ना गिरे। वो प्रॉपर्टी अगर रेलवे ट्रैक के पास में है तो धीरे धीरे वो डैमेज होगी ही, तो वो भी केस फाइल नहीं कर सकते। अच्छा, यहाँ पे एक चीज ध्यान से देखिए, जैसे मान लीजिए इसके बीच में अच्छा खासा गैप भी होता है, ठीक है। अब यहां पे क्या है कि रेल के किनारे यहां पे हमेशा क्या होती है, ग्रास, घास जो है या झाड़ियां जो है वो होती हैं इसके किनारे, और रेलवे के जो एम्प्लॉय होते हैं ये क्या करते हैं, इस घास को कटवाते रहते हैं। मान लीजिए इन्होंने क्या किया, इस घास को कटवा दिया, और घास कटवाने के बाद क्या होता है, घास कटने के बाद घास को वहां से हटा दिया जाता है। लेकिन मान लीजिए इन्होंने क्या किया, ये घास यहां से हटाई नहीं, और ये घास बढ़ते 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 ऐसे यहां तक इकट्ठी हो गई। अब पहले तो जो रेल चलते थे उसमें क्या होता था, जो इंजन होते थे वो कोयले वाले होते थे, तो चिंगारी काफी बहुत ज्यादा निकलती थी, या और इलेक्ट्रिसिटी से भी हो सकता है चिंगारी वगैरह कुछ निकले, अब वो इसमें आग लग जाए और ये आग बढ़ते बढ़ते पूरे इस घर को जला दे, ठीक। अब ये बंदा अगर रेलवे से कहता है तो रेलवे कहेगी नहीं नहीं नहीं, ये तो हमारा काम ही है कि घास जो है वो हम काटते ही है। तो यहां पे कोर्ट इनसे कह सकता है कि नहीं नहीं घास काटते हो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये घास काट के इनके घर पे थोड़ी ना रख दो, आपके सामने घास अगर काटी है तो इसको हटवा यहां से। अगर ये घास ना होती तो आपकी चिंगारी किसी भी कीमत पे इस घर तक नहीं पहुंचती। इसका मतलब ये हो गया कि आप ये जो काम कर रहे हो ये कैसे कर रहे हो, नेग्लिजेंस के साथ कर रहे हो, नेग्लिजेंटी कर रहे हो। सो इन दिस केस द डिफेंडेंट्स मे बी हेल्ड लायबल इवन द एक्टिविटी हैज बीन प्रोवाइडेड अंडर द स्टैट्यूटरी अथॉरिटी और स्टैट्यूटरी एक्ट, ठीक। तो इस पे केसेस हमारे कुछ है इंपॉर्टेंट, इस पे हम देख लेते हैं। जैसे एक तो हमारा केस है वॉगन वर्सेस, इस पे एक केस हमारा है रेल कंपनी, ये वॉगन वर्सेस टफ बेल्ड रेल कंपनी है। इसमें डिफेंडेंट्स नॉट लायबल, डिफेंडेंट्स हैल्ड नॉट लायबल, ये वाली पोजीशन रही होगी, ये वाली, ठीक। इसके बाद एक केस नेक्स्ट हमारा आया है हैमर स्मिथ रेल कंपनी वर्सेस व्रांट, एक
तो ये केस हो गया। ये है हैमर स्मिथ रेल कंपनी। सेकंड केस मान लीजिए हमारा हो गया हैमर स्मिथ रेल कंपनी वर्सेस ये भैया है ब्रांड। हैमर स्मिथ रेल कंपनी वर्सेस ब्रांड, यहां भी हैंड लाइबल हुआ इनको, लाइबल माना गया क्योंकि ये यही केस थे इनकी प्रॉपर्टी को डैमेज के लिए। लेकिन जो इस पे केस देखिए, जो जनरल रूल पे केस है वो ज्यादा नहीं पूछे जाते हैं, जो एक्सेप्शन पे है वो पूछे जाते हैं। जैसे वारंटी नॉन फिट इंजुरिया में स्मिथ वर्सेस बेकर और डैन वर्सेस हैमिल्टन, ऐसे ही ये सीधा केस है, ये सीधा केस है, कोई दिक्कत नहीं है। जो ये है घास वाला जो चक्कर है, इस केस का नाम है हमारा स्मिथ वर्सेस लंदन एंड ये हमारा केस है भाई स्मिथ वर्सेस लंदन एंड साउथ वेस्टर्न, लंदन एंड साउथ वेस्टर्न रेलवे कंपनी। इसमें क्या हुआ था, इसमें डिफेंडेंट्स को, डिफेंडेंट्स नॉट लाइबल, अरे भाई लाइबल नहीं, यहां पे क्या होगा नॉट लाइबल, सब हमने बताया ना। ये दोनों केस जो है वो यही है, सीधे सीधे केस है। इसमें भी इन्होंने कहा कि डिफेंडेंट नॉट लाइबल है क्योंकि स्टैट्यूटरी एक्ट है, इसमें भी इन्होंने कहा कि डिफेंडेंट लाइबल नहीं है क्योंकि स्टैट्यूटरी एक्ट है, इसमें इन्होंने कहा कि डिफेंडेंट लाइबल है। क्यों लाइबल है, क्योंकि एक्शन इज नॉट, और वी कैन से एक्शन हैज नॉट बीन डन केयरफुली, और वाइस वर्सा वी कैन से इट इज डन और इट हैज बीन डन नेग्लिजेंटली। सो इफ द एक्टिविटी इज नेग्लिजेंटली देन द डिफेंस ऑफ स्टैट्यूटरी अथॉरिटी विल नॉट बी प्रोवाइडेड अंडर द लॉ ऑफ टॉर्ट। सो बेटा ये आज पूरा टॉपिक हमारा कंप्लीट हुआ है डिफेंस पे, एंड ये कहलाता है जनरल डिफेंसेस अंडर द लॉ ऑफ टॉर्ट। आठ डिफेंसेस हम लोगों ने देखे हैं, डिफेंस ऑफ कंसेंट, प्राइवेट डिफेंस, एक्ट ऑफ गॉड, इनएविटेबल एक्सीडेंट, प्लेंटिव द रॉन्ग डूअर, मिस्टेक, नेसेसिटी एंड स्टैट्यूटरी अथॉरिटी, और जो भी मैक्सिमम इसमें लीडिंग केस है वो भी हमने समझा दिए हैं। इवन देन अगर आपको कोई चीज नहीं समझ में आती है, अच्छा वो समझ में भी नहीं आएगी, उसकी वजह है क्योंकि ये पक्का है कि आप लोग को कोई भी कंफ्यूजन नहीं होता, क्योंकि सीधा सा कॉन्सेप्ट होता है नो स्टडी नो कंफ्यूजन, बोले हमें कोई कंफ्यूज करके दिखा दे, आप पढ़ते ही नहीं है तो कंफ्यूज क्या होंगे। तो दो चार लोग जो पढ़ रहे हैं वो कंफ्यूज भी हो सकते हैं, और अगर आपका कोई भी कंफ्यूजन है तो आप उसको पूछ लीजिए। बाकी अब रेगुलर लेक्चर आएंगे इसके, तो अब आप जल्दी से रोज का रोज इसको तैयार कर लीजिए, क्योंकि अब गैप नहीं होगा बीच में। और फिर भाई लेक्चर सुनते रहिए, घर पे रहिए, पढ़ते रहिए, एंजॉय कीजिए, मुस्कुराते रहिए, पार्टी जो मन में आए वो करो आप, लेकिन पढ़ो इसको कुल मिला, ठीक है। और अगर कोई डाउट हो, बोलने ही होता है वो लास्ट में, चैनल ना सब्सक्राइब किया हो तो आप सब तो सब्सक्राइब कर लीजिए,
शेयर कीजिए, जैसे ये हम नहीं कहते हैं लेकिन अब हम ये भी स्टार्ट कर रहे हैं कि अगर आपको लगता है कि ये दूसरों के लिए भी यूजफुल हो सकता है तो आप अपने फ्रेंड्स में, रिलेटिव्स में, क्लासमेट्स में इसको शेयर कीजिए। थैंक्स, थैंक्स अ लॉट।